तो ये दोस्तों सिम्पोलो की टाइल आई है। इसमें तीन जो टाइल होते हैं, सिम्पोलो कंपनी है। पहले दो आते थे, अब इसमें तीन के दे दिए हैं। और टाइल बेस्ट टाइल है। कंपनी का नाम देख लो एक बार दोस्तों, सिम्पोलो। और ये इंडिया की कंपनी है दोस्तों, मेड इन इंडिया।